रहीम तोशाखाना केस जिसमें खान साहब को सजा हुई थी और हमने उस ऑर्डर को इस्लामाबाद कोर्ट में चैलेंज किया था आज हमने वाजह तौर पर इस्ता की कि इस केस का फैसला आज ही दे दिया जाए क्योंकि ये ऐसी सजा है तीन साल जो कि फॉरन सस्पेंड हो जाती है वाजह तौर पर सुप्रीम कोर्ट कोर्ट का हवाला भी दिया लेकिन दूसरी तरफ से यह इस्त की गई कि चौदह दिन का टाइम दिया जाए हमारी तैयारी नहीं है इलेक्शन कमीशन का यह बयान कि हमारी तैयारी नहीं है रिकॉर्ड नहीं है कितना मजाका खेज है इलेक्शन कमीशन जिसने केस बनाया इलेक्शन कमीशन जो सारा सारा प्रोसेस करता रहा ट्रायल जिन्होंने जिन्होंने किया जिन्होंने केस बनाकर सजा दिलवाई वो आज कह रहा है हमें टाइम दिए जाए हमारी तैयारी नहीं है हमें केस का पता नहीं है जब कोर्ट ने वाजा तौर पर लास्ट डेट के ऊपर नोटिस किए थे टाइम दिया था रिकॉर्ड तलब किया था तो क्यों नहीं रिकॉर्ड लिया गया सिर्फ और सिर्फ खान साहब को मजीर अंदर रखने के लिए हमने कोर्ट से सदा की कि हम भीख नहीं मांग रहे हमारा हक है आज ही फैसला दिया जाए अगर आपने हमारे हक में देना है दे दें अगर आपने हमारे खिलाफ देना है लेकिन फैसला आज दें हमें लगा कि कोर्ट जो है वो हफ्ता दे टाइम देना चाह रही है हमने कहा कि आज दें फिर उन्होंने कहा कोर्ट ने कि ना उनकी मानते हैं ना आपकी मानते हैं ये जो मैटर है ये परसों के लिए रख लेते हैं इन परसों इस केस के अंदर हर सूरत आर्गूमेंट होंगे खान साहब की जमानत होगी परसों से आगे इनशाला हर गिज नहीं जाएगा आज जो बहाने बनाए गए वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि खान साहब को मजीद रखा जाए दूसरा वहां पर रिपोर्ट पेश की गई एडिशनल सेशन जज की जिसने वाजा कह दिया कि खान साहब के साथ कैसा सलूक किया जा रहा है लेकिन उसके ऊपर कोई फैसला नहीं हुआ सिर्फ दो वकला की हद तक एक्सेस दी गई है बाबर साहब जाएंगे या साहब खोसर साथ जाएंगे उसके अलावा अभी तक नहीं है मेरी पिटिशन के हवाले से इस्तः की गई कि उसको फिक्स कर लें जिसमें हमने तेरह वकीलों की लिस्ट दी हुई है तो चीफ साहब ने कहा कि आप सेक्रेटरी साहब से बात कीजिएगा नंबर बता दीजिएगा तो हम उसको देख लेते हैं फिक्स कर लेते हैं लेकिन अभी तक कोई हमें रिलीफ नहीं मिला क्सेस का प्रॉपर ना फैसिलिटीज का ना उसके साथ फूड्स का और बाकी जो हमने चीजें मांगी थी और जो केस है वो भी आपके सामने है कि वो सेम यूं ही लटका हुआ है सलाह खैर करेगा इंशाल्लाह जल्दी